क्या होगा अगर एक बोतल परफ्यूम ग्लास में डाल के आग लगा दिया जाए। ये है पूरा लोडेड एक बोतल परफ्यूम, बट इसका स्प्रे काम नहीं कर रहा है, लेकिन निकलना तो पड़ेगा। सारा ढक्कन उक्कन उड़ा दिया, अब खोलेंगे प्लच से। जैसे तैसे बोतल को तोड़ मरोड़ के इसको ओपन किया। मेरे पास दो टाइप का ग्लास है, कागज का और प्लास्टिक का। कसम से लग रहा है मैं ठेके में खड़ा हूँ। एक बार चेक करता हूँ आग पकड़ता या नहीं। कोई मुझे सब्सक्राइब करे और ना करे, बट बेवड़े लोग इस सीन को देखकर पक्का करेगी, यानी सबसे पहले सेफ्टी। सो ग्लास और फोन की दूरी करीबन 5 मीटर है। पत्ते में तो परफ्यूम बहुत अच्छे तरीके से जल रहा है। अभी पूरे एक ग्लास परफ्यूम में आग लगाएंगे। बे यार, मैं तो सोच रहा था ग्लास फट जाएगी, ब्लास्ट हो जाएगी। अगली बार ऐसी बॉम्ब बनाऊंगा।